पुलिस वाले सर लो। तू तो गया बेटे। जी सर जी, सर इसको सर में लगी हुई है सर, ये देखो ना स्वेलिंग सर, ये देखो सर। रिकमेंड करा सर, मेरे पास वो भी होगा। दिखा दे सर को, उतर जा सर। मेरे को पता है पुलिस ऑफिसर, मैं आपसे झूठ थोड़ी बोलूंगा सर जी। बात तो सही है। हाँ जी सर। या तो आरसी दो या लाइसेंस दो, नहीं तो भाई सर बता, सर आपको बता तो रहा हूँ सर जी, मैं आपसे झूठ बोलूंगा। कॉपी दो। बिना हेलमेट के चलना अलाउड नहीं है। अलाउड नहीं है, प्रॉब्लम है हेलमेट पहनने की, लिखने की। वो भी बाइक चीज प्रॉब्लम मेरा मेडिकल